सबका स्वागत है कुकिंग टाइम विद रश्मि में। आज मैं ठंड के मौसम में बनने वाले लड्डू की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये बहुत हेल्दी लड्डू हैं। 10 से 15 दिन तक आप इन्हें स्टोर कर रख सकते हैं। इन लड्डुओं के बहुत सारे फायदे हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम, सर दर्द, कमर दर्द, पैरों का दर्द सब दूर हो जाता है इसे खाने से। आइए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए सबसे पहले हम 1 बाउल ये तिल लेंगे इस तरह के और इसे हम रोस्ट कर लेंगे। इस टाइम पर गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और हल्का सुनहरा होने तक इसको हम तिल को भून लेंगे। थोड़े से सुनहरे से होने लगे हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी। इस टाइम पर बहुत थोड़ा सा घी डालना है, आधा चम्मच छोटा वाला ये चाय का। और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी और ये अच्छे भी लगेंगे। वैसे तिल तो वैसे भी ऑयल छोड़ते हैं, पर हम लड्डू के लिए तिल रोस्ट कर रहे हैं, इसलिए हमने इसमें थोड़ा घी डाला है। तिल का कलर चेंज हो गया है, अब इसे हम निकाल लेंगे। बहुत थोड़ा सा घी और डालेंगे इसमें। अब इसमें हम डालेंगे ये बादाम लिए थे हमने 20 से 25 और इसे हम भून लेंगे। ये भून चुके हैं, अब इसे हम निकाल लेंगे। 1 बाउल मखाने, इसको भी रोस्ट करना है। 1 बाउल हमने ये नारियल घिसा हुआ लिया है, सूखा नारियल है ये, इसको भी रोस्ट करना है। ये 2 चम्मच हमने फ्लैक्स सीड लिए हैं, अलसी के बीज, इसको भी इसी में डाल देंगे। एक चम्मच खसखस, पोपी सीड बोलते हैं इसको, और इसे भी इसी में डाल देंगे। और सभी चीजों को हम रोस्ट कर लेंगे। मीडियम फ्लेम रखनी है इस टाइम पे। ज्यादा तेज इसकी फ्लेम नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये जल जाएंगे। कलर चेंज होने लगा है, अब इसे हम निकाल लेंगे। डालेंगे 1 बड़ा चम्मच घी। घी गर्म हो गया है और हम 2 बड़े चम्मच इस तरह का ये गोंद होता है, ये हमने लिया है। इसे हम मीडियम फ्लेम पर इसे तलेंगे। और फ्लेम इस टाइम ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो ये अच्छे से फूलेगा नहीं। ये लड्डू हम घी में बना रहे हैं, ये गाय का घी है और गाय के घी में बहुत टेस्टी लड्डू बनते हैं। और ये भून चुका है, अब इसे हम निकाल लेंगे और डालेंगे इसमें, इसको भून लेंगे। ये भी अच्छे से फूल गया है, अब इसे भी हम निकाल लेंगे। इसमें ये घी बचा है, इसी में हम ये बाजरे का आटा लिया है 1 बाउल, इसे हम भून लेंगे खुशबू आने तक। हमने बाजरे का आटा लिया है 1 बाउल, हम इसकी जगह गेहूं का आटा भी ले सकते थे। इसके लड्डू बहुत टेस्टी बनते हैं ठंड के मौसम में। बाजरे के लड्डू, इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आयरन होता है और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं लड्डू। हम इसे तब तक भूनेंगे थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज हो जाए और खुशबू आने लगे। इसमें थोड़ी सी खुशबू भी आने लगी है और कलर भी इसका चेंज होने लगा है। ये इस तरह का हल्का हल्का ब्राउन सा कलर होने लगा है इसका। कलर तो डार्क होता ही है बाजरे के आटे का, पर थोड़ा सा कलर और डार्क होने लगता है। ये भून चुका, अब हम इसे निकाल लेंगे इसमें से। अब हमने जिस बाउल से आटा लिया था, तिल लिए थे, उसी बाउल से 1 बाउल हम गुड़ लेंगे। इसमें पानी डालना है 1/4 बाउल और फ्लेम को लो ही रखना है इस टाइम पर और इसे मेल्ट होने देना है। ये गुड़ मेल्ट हो रहा है, तब तक हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट तले थे घी में, अब इसे हम दरदरा सा मिक्सी में पीस लेंगे। हम सभी ड्राई फ्रूट्स को डाल लेंगे। सभी ड्राई फ्रूट्स को मैंने दरदरा सा पीस लिया है। गुड़ भी मेल्ट हो चुका है और इसे ज़्यादा हमें
एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस हल्का सा ये चिपचिपा सा हो जाए। ये चिपचिपा हो चुका है। अब इसमें हम इसकी फ्लेम को लो कर देंगे इस टाइम पर। और ये आटा हमने भून के रखा था, सभी चीज़ों को थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे इसमें। गैस को बंद कर देंगे। अब इसमें ये हमने ड्राई फ्रूट्स जो दरदरे से पीसे थे वो डालेंगे। और तिल ये हमने लिए थे भुने हुए, इसे आधा हमने दरदरा सा पीस लिया है और आधा हमने ऐसे ही रखा है। और इसे सबको इसी में मिक्स करेंगे, इसे मिक्स करेंगे। और इसे गैस से हटा देंगे। और 1 चम्मच इसमें ड्राई जिंजर हमें डालना है, सॉल्ट का पाउडर। सबको मिक्स कर लेना। और हम देखेंगे, ज़्यादा गर्म तो नहीं है। ज़्यादा गर्म हो तो थोड़ा सा 2 मिनट बाद करना है, पर ये इस टाइम ज़्यादा गर्म नहीं है। अब हम इसके लड्डू बनाएंगे। अब इसमें हम ये इलायची हमने पीस कर रखी थी, इसको भी डाल मिक्स कर अब लड्डू बनाना शुरू करेंगे। इसका मिक्सचर गुनगुना है, बहुत तेज गरम नहीं है। ये इस तरह से इसके लड्डू, ये देखिए इस तरह के लड्डू हमें बनाने हैं जल्दी जल्दी। इसी तरह से हम सभी लड्डू बना देंगे। सभी लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं और आप इसे 10 से 15 दिन तक नॉर्मल टेम्परेचर पर रख सकते हैं। और ये देखिए बहुत सॉफ्ट लड्डू बनकर तैयार हुए हैं। इस लड्डू को खाने के बहुत सारे फायदे हैं। सर्दी, खांसी, जुकाम, पैरों का दर्द, सिर का दर्द, कमर का दर्द, बालों का झड़ना, सब कुछ दूर हो जाता है। मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो उसके लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपके लिए मिलती रहे। थैंक यू।